দাঙি লওঁ উঠালো একো নাছিলে কাৰণে মেইনলি ওলাই না দেউতাই মাৰি থাকে যে এইখন পাব লাগিব এইডোখৰ ইমান দ নহয় নেকি নহয় সেই মাছ নাই বগলি কি আছে কি ক সাঁতুৰিব জানো না শুনে জানে পিছৰ লগত পৰি পিছৰ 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 নামিছা নি মই নামিম নি নাম মই ধৰিম দুটা সাঁতুৰিব জনা মানুহ আছে কমটি ভয় জেঠু কমটি ভয় নহয় এইডোখৰ ইমান দ নহয় দলংখনত ধৰি থাকিবি নাই যাই গ'ল তোৰ মাৰলৈ মাৰিব মাৰা সেইবোৰ ঠান নাপায় অকল ঠানি নহয় অকল ঢুকি পাই থকা ডোখৰতে সাঁতুৰি থাকিলে কি হ'ব কটৰে এৰি দিয়ে মানুহ বাপেক ঘৰ মাক ঘৰ হেৰি পৰা চাই থাকে এনেকৈ মেলি দিব কলগছ দুডাল মানে ক'ত টিউব আছে হা কোনটো মাজে কটৰপৰা উঠিছে চাহতা লৈ গুচি গ'ল নহয় তোমাক মাছ পোৱালৈকে দ আছে মোৰ কাৰণে বহুত লাগি আছে হাঁহ কোনে খালে আজি যে কুকুৰা ভয় এখন খুলিব পাৰি নাই খুলিব পাৰি যদি ইয়াতে পাৰিব गाइस इतनी देर से आपको कुछ बोल नहीं रही थी आपको बस फिश पकड़ रहे हैं बस यही दिखा रही थी और ये होम टूर में करवाने वाली मेरे बड़ी बुआ की घर क्यूट सा होम है बहुत साल पुराना है वैसे तो इसीलिए वो रही मेरी मम्मा तो ये है बहन जो खा रही है खाना पर पहले मैं आपको पहले के वीडियोस में दिखा था दियाना पर अब हो गया नास्टियर्स का फेवरेट तो मेरी मम्मा वो मेरा फेवरेट फ्लेवर का सैलेड खा रही है मुझे ना देखिए अब मैं सारा खा जाऊँ मैं आपको मुझे भी दिखा रही हूँ ये मैं हूँ मुझे देख सकते हो एक्चुअली हमारा वेकेशंस चल रहे हैं अब 2 जुलाई से शुरू हुआ था 7 जुलाई से शुरू होता पर हमारा 2 जुलाई में एग्ज़ाम ख़त्म हो गया था 3 दिन तक क्लास थी और 3 दिन तक क्लास थी तो उस 3 दिन में हम यहाँ पे आ गए सबसे में आ गए तो क्योंकि पापा के कॉलेज की जो मतलब छुट्टी ज़्यादा दिन तक नहीं है कुछ दिनों तक ही है तो इसीलिए मतलब हमने डिसीजन लिया कि हम जल्दी से आते हैं फिर हम डेट 11 को जाएंगे वापस पर अब 11 के बाद एक नया वीडियो आएगा अब देखो कि क्या होने वाला है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला एक रिजॉर्ट है मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी फिर कहाँ है क्यों मुझे नहीं पता मैं आपको ज़रूर बताऊंगी और वो वीडियो को दिखाऊंगी सो नेक्स्ट रूम पे चलते हैं सो ये है ड्राइंग रूम वंडरफुल सा ड्राइंग रूम बहुत अच्छा लगता है मुझे ये रूम मेरा फेवरेट रूम है सोफ़ा है यहाँ पे फैन चला हुआ है बेड है मेरे भैया का स्टडी टेबल है यानी कि मेरे कज़न ब्रदर का मतलब बड़े वाला कज़न ब्रदर का छोटा वाला नहीं बड़ा वाला वो मतलब वो स्कूल चला गया था तो हम वो नहीं अब सोच रहे क्यों नहीं है कि स्कूल चला गया था वो स्कूल में है तो उसे स्कूल में जाना होगा स्कूल चला गया था
एंड इसलिए हम आ गए उससे बिन बताए। शायद वो घर में रो रहा होगा और मेरी सारी चॉकलेट्स खा गया होगा, पर फिर भी इसके बाद नहीं, मेरा भाई है। और ये बड़े कज़न ब्रदर का जो कि सेकंड ईयर में है। एंड ये उसका गिटार है, ये सोफ़ा है, ये स्वीट टेबल है, ये बेड है, ये पर्दा है, इधर ये डोर है। थक गई बोलते बोलते। तो यहाँ पे वॉल है, पिक्चर है एंड लॉट थिंग्स। सो अब से बाहर चलते हैं। सो ये घर एक्चुअली बहुत पुराना है, इसलिए आप सोच रहे हो कि इतना ज़्यादा मतलब वो क्यों है, मतलब क्या बताऊँ मैं, बहुत साल मतलब पहले का ये बहुत मॉडर्न घर हुआ करता है पहले का। अब मुझे नहीं पता मॉडर्न हो कि नहीं, पर पहले एक मॉडर्न घर था। सो अब मुझे देख सकते हो मैं कैसे वियर से ड्रेस में और लेगिंग्स में हूँ, मैंने टॉप पहना हुआ है, मुझे देख सकते हो। आपको पता होगा मैं कितने क्लास में हूँ, कितने क्लास में थी, हाँ क्लास 7 में थी। अपना क्लास भूल के वेकेशन में खेलते खेलते, और मैं 7th क्लास में हूँ। सो आप मुझे देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आपको पता है क्या है, एक मिनट, आपको लग रहा होगा ये कोई डोर है, पर नहीं, ये मिरर है पर्दे से ढका हुआ। मैं सोची थी अपने गाइस को थोड़ा सरप्राइज दे दूँगी इससे। कुछ देख सकते हो? नहीं, अब आप भी देख सकते हो। ओके, सो वहाँ पे कार वॉशिंग सेंटर चल रहा है हमारा। पापा है वहाँ पे, एंड देन मेरी बुआ है, सब है। ओके, सो मीट यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग, मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय। बहुत दिनों बाद एक नया वीडियो आया है, आपको अच्छा लगा होगा, मैं आशा करती हूँ। बाय, मीट यू इन नेक्स्ट व्लॉग, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।